आज देखते हैं हर्ट साउंड। हर्ट साउंड हर्ट साउंड जो है चार प्रकार का होता है। फोर टाइप्स का हर्ट साउंड होता है। ठीक है, पहला होता है S1, दूसरा होता है S2, तीसरा होता है S3, चौथा होता है S4 साउंड। S2 और S3 साउंड ये नॉर्मल साउंड होता है। नॉर्मल साउंड। S1 साउंड को क्या बोलते हैं? लव साउंड। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। S1 साउंड को कौन सा साउंड कहते हैं? ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। लव साउंड। S2 साउंड को बोलते हैं डब साउंड। डब। ये दोनों क्वेश्चन S1 साउंड S2 साउंड बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा। S1 साउंड S2 साउंड को नॉर्मल साउंड कहते हैं। S3 और S4 साउंड को एबनॉर्मल साउंड कहते हैं। एबनॉर्मल साउंड कहते हैं। इसको हम क्लियर नहीं सुन सकते हैं। क्लियर नहीं सुन सकते हैं। S3 साउंड को कुछ कंडीशन में नॉर्मल होता है। S3 साउंड कुछ कंडीशन में नॉर्मल होता है। कुछ कंडीशन में नॉर्मल होता है। कंडीशन में नॉर्मल, कुछ कंडीशन में नॉर्मल होता है और हमेशा एबनॉर्मल होता है। ठीक है, आप एक करके साउंड को देखते हैं। S1 साउंड। S1 साउंड। S1 साउंड को लब साउंड कहते हैं। लब साउंड कहते हैं। क्लोजर ऑफ एट्रियो जब क्लोजर ऑफ बंद होता है, एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल जब बंद होता है तब ये सुनाई पड़ता है S1 साउंड। एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल बंद कब होता है? जब एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व बंद होता है जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन करने लगता है तो S1 साउंड सुनाई पड़ता है। मतलब जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन करने लगता है तो क्लोज होता है, एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व क्लोज होता है, तो उस समय S1 साउंड सुनाई पड़ता है। S2 साउंड। इसे हम डब साउंड कहते हैं। डब साउंड कहते हैं ये क्लोजर ऑफ सेमिलूनर वाल्व। S2 साउंड को डब साउंड कहते हैं। ये क्लोजर ऑफ सेमिलूनर वाल्व, मतलब जैसे ही वेंट्रिकल रिलैक्स करने लगता है तब सेमिलूनर वाल्व बंद होने लगता है, उस टाइम सुनाई पड़ता है S2 साउंड। S3 साउंड। S3 साउंड। S3 साउंड ये एबनॉर्मल साउंड होता है। एबनॉर्मल साउंड कुछ कंडीशन में नॉर्मल
कुछ कंडीशन में नॉर्मल होता है। ठीक है, नॉर्मल ये कब होता है? जब ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है तब S3 साउंड नॉर्मल होता है। कब होता है? जब ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है तब ये नॉर्मल होता है। ये सुनाई कब पड़ता है? S3 साउंड सुनाई कब पड़ता है? जब रैपिड फिल ऑफ वेंटिकल, जब रैपिड रूप से फिल होने लगता है वेंटिकल तब S3 साउंड सुनाई पड़ता है। S4 साउंड, S4 साउंड, इट्स ऑलवेज एबनॉर्मल साउंड, इट्स ऑलवेज एबनॉर्मल साउंड होता है। S4 साउंड हमेशा अबनॉर्मल साउंड होता है। ये कब सुनाई पड़ता है? लेफ्ट वेंट्रिकल हाइपरट्रोफी हो जाने पर सुनाई पड़ता है। कब सुनाई पड़ता है S4 साउंड? लेफ्ट वेंट्रिकल हाइपरट्रोफी, लेफ्ट वेंट्रिकल हाइपरट्रोफी हो जाने पर S4 साउंड सुनाई पड़ता है। एक ECG के रूप में देखते हैं कहाँ कहाँ क्या होता है। ये हो गया S4 साउंड। S4 साउंड जब मतलब एट्रियम रिलैक्सेशन करने लगता है तब S4 साउंड। ये हो गया S1 साउंड, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन करने लगता है S1 साउंड। ये हो गया जब वेंट्रिकल रिलैक्सेशन करने लगता है तो S2 साउंड। और इस टाइम S3 साउंड, S3 साउंड। कंप्लीट रूप से S3 साउंड सुनाई पड़ता है। देखते हैं अब हर साउंड कहाँ कहाँ सुनाई पड़ता है, कैसे सुनाई पड़ता है, किस जगह पे सुनाई पड़ता है। देखते हैं। नहीं, S1 साउंड, S2 साउंड, S3 साउंड, S4 साउंड। S1 साउंड, S2 साउंड नॉर्मल होता है। S1 S2 साउंड नॉर्मल साउंड रहता है। ये ट्राइकस्पिड या मिट्रल वाल्व क्लोज होता है तब S1, जब ट्राइकस्पिड वाल्व या मिट्रल वाल्व क्लोज होता है तो S1 साउंड सुनाई पड़ता है। S2 साउंड एरोटिक वाल्व और पल्मोनरी वाल्व क्लोज होने लगता है तब
S2 साउंड सुनाई पड़ता है। S3 साउंड अर्ली डायस्टोल, अर्ली डायस्टोल या रैपिड वेंट्रिकल फिलिंग होता है तब S3 साउंड सुनाई पड़ता है। S4 साउंड लेफ्ट वेंट्रिकल S4 साउंड लेट डायस्टोल होता है तब S4 साउंड सुनाई पड़ता है। लेट डायस्टोल एंड हाई हाई एट्रियल प्रेशर इंक्रीज होता है, मतलब फोर्सिंग ब्लड इनटू द, इस टाइम सुनाई पड़ता है। ये देखिए S3 साउंड S4 साउंड हमेशा एबनॉर्मल साउंड होता है। S1 साउंड S2 साउंड नॉर्मल साउंड होता है। क्लोजर ऑफ द वाल्व, ये क्लोज होने लगता है वाल्व तब सुनाई पड़ता है। S3 S4 साउंड एबनॉर्मल वेंट्रिकल फिलिंग होने लगता है तो S3 S4 साउंड सुनाई पड़ता है। अब देखिए एरोटिक वाल्व, जब एरोटिक वाल्व हम कब सुनाई पड़ता है? एरोटिक वाल्व जो क्लोज होता है वो कहाँ सुनाई पड़ता है? एरोटिक वाल्व सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस, राइट साइड सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में, ठीक है। और पल्मोनरी वाल्व कहाँ सुनाई पड़ता है? सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस पे, ठीक है। सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस, फर्स्ट सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस, यहाँ पे सुनाई पड़ेगा एरोटिक वाल्व जब बंद होगा तो उस समय। और पल्मोनरी वाल्व जब बंद होगा तो सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस। और ट्राइकस्पिक वाल्व, जब ट्राइकस्पिक वाल्व ये सुनाई पड़ेगा फोर्थ और फिफ्थ, ट्राइकस्पिक वाल्व लोअर लेफ्ट स्टर्नो, ट्राइकस्पिक वाल्व जो सुनाई पड़ेगा नियरेस्ट स्टर्नल लाइन लेफ्ट साइड में सुनाई पड़ेगा S4 और S5 के बीच में, ठीक है, यहाँ पे सुनाई पड़ेगा। मिट्रल वाल्व जो है ये होता है फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस, मिड क्लेविकुलर लाइन पे सुनाई पड़ेगा S4 साइड। ये पूरा क्लेविकल है, इसका मिड में ये हो गया मिड क्लेविकुलर लाइन में सुनाई पड़ेगा, इधर सुनेगा तो इसके कारण मिड। आगे इसको हम डिस्कस करते हैं अच्छी तरह से। देखिए मिट्रल valve and blood, mitral valve and bicuspid valve, mitral valve and bicuspid valve ये सुनाई पड़ता है फिफ्थ इंटर कोस्टल स्पेस, मिड क्लेविकुलर लाइन लेफ्ट साइड। मीटर वाले या बाइकस्पिड है फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस, मिड क्लेविकुलर लाइन लेफ्ट साइड सुनाई पड़ता है। एक इमेज और लगाते हैं। मिट्रल वाल्व या बाइकस्पिड वाल्व फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस, यहाँ है ये क्लेविकुलर लाइन का, यहाँ तक क्लेविकल है, इसका बीच में मिड क्लेविकुलर लाइन, ये हो गया, अरे ये हो गया मिड क्लेविकुलर लाइन पे सुनाई पड़ता है, वो भी लेफ्ट साइड। ये हो गया राइट साइड, ये हो गया लेफ्ट साइड। एक ही को राइट साइड में सुनाई पड़ता है, वो भी एरोटिक वाल्व का, ठीक है।
मिट्रल वाल्व, लेफ्ट साइड, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस, मिड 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 क्लेविकुलर लाइन, लेफ्ट साइड सुनाई पड़ता है। अब ट्राइकस्पिड वाल्व, ये हो गया ट्राइकस्पिड वाल्व, ठीक है। ये ट्राइकस्पिड वाल्व, ये 4 या फिफ्थ, ये 4 हो गया, ये फिफ्थ हो गया। फोर फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस नियरेस्ट एक्सटर्नल लाइन, मतलब ये एक्सटर्नल लाइन है, एक्सटर्नल लाइन से सटा हुआ, तो नियरेस्ट एक्सटर्नल लाइन ट्राइकस्पिड वाल्व का जब क्लोज होगा तब उस समय सुनाई पड़ेगा। एरोटिक वाल्व, जब एरोटिक वाल्व क्लोज होगा तो राइट साइड है, यह सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस नियरेस्ट एक्सटर्नल लाइन, मतलब ये एक्सटर्नल लाइन इससे नज़दीक में, सेकेंड नियरेस्ट एक्सटर्नल लाइन सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस राइट साइड में सुनाई पड़ेगा। अब ये बच गया पल्मोनरी वाल्व, ये भी सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस मिड मिड क्लेविकुलर लाइन लेफ्ट साइड सुनाई पड़ेगा। यहाँ पे सुनाई पड़ेगा। ट्राइकस्पिड वाल्व, फोर या फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस नियर एक्सटर्नल लाइन लेफ्ट साइड, ठीक है। अब पल्मोनरी वाल्व जब क्लोज होगा उस समय कहाँ पे सुनाई पड़ेगा? सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस मिड क्लेविकुलर लाइन लेफ्ट साइड। बच गया एक एरोटिक वाल्व, ये भी सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस नियरेस्ट एक्सटर्नल लाइन राइट साइड। एक ही को जहाँ एक ही को राइट साइड सुनाई पड़ता है, सब लेफ्ट साइड ही सुनाई पड़ता है। एरोटिक वाल्व का ही राइट साइड सुनाई पड़ता है, बाकी सब लेफ्ट साइड में ही सुनाई पड़ता है। ये भी इम्पोर्टेंट बात क्वेश्चन है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। अब देखिए एक और डायग्राम दिखाते हैं आप लोग को। देखिए ऐसे जगह पे एरोटिक वाल्व का जो सुनेगा क्लोजर होगा तो यहाँ पे सुनेगा एरोटिक वाल्व का। देखिए एरोटिक वाल्व के लिए एरोटिक वाल्व जब क्लोज होगा तो यहाँ पे सुनाई पड़ेगा। और पल्मोनरी वाल्व भी यहाँ पे सुनाई पड़ेगा। ये पल्मोनरी वाल्व दोनों सेकेंड इंटरकोस्टल पे जो सुनेगा बाहर साइड सुनेगा,
अब देखिएगा, ये हो गया ट्राइकस्पिड वाल्व का। यहाँ पे ट्राइकस्पिड वाल्व का सुनाई पड़ेगा यहाँ पे लगा के। और एक हो गया मिट्रल वाल्व, यहाँ पे ऐसे ऐसे जगह पे हम सुनाई पड़ता है बीट। थैंक यू। अगले दिन देखेंगे अगला क्लास, उसमें देखेंगे कंडक्शन सिस्टम ऑफ हार्ट।